السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ووصى بها إبراهيم وبنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون حسن خاتمہ اور اس کی علامتیں یعنی ایک مسلمان کیا عمل کرے کہ اللہ تبارک و تعالی جب انہیں موت عطا فرمائے موت دے تو اس کی اچھی موت ہو, موت کے بعد کے مراحل کامیاب ہو, کامران ہو. اور حسن خاتمہ یہی ہے کہ موت سے پہلے اللہ تبارک و تعالی توبہ کی توفیق دے دے, مرنے سے پہلے پہلے آدمی گناہوں کو کرنا چھوڑ دے, موت سے پہلے پہلے آدمی نیکیوں کی جانب لپکتا ہوا نظر آئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی پیرائے میں ایک بہت ہی بہترین بات فرمائی تھی کہ آدمی جب مرنے کے قریب ہوتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ جسے پسند فرماتا ہے تو موت سے قبل اللہ تبارک و تعالیٰ نیکیاں کرنے کی توفیق دیتا ہے, نیکیوں کی راہوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کھول دیتا ہے. اس چیز کو ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے سمجھتے ہیں. حدیث وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اراد اللہ بعبد خیرا استعمله فقیل کیف یستعمله یا رسول اللہ قال يوفقه لعمل صالح قبل الموت رواه الترمذي في ابواب القدر. ترمذی شریف کی حدیث ہے, راوی حدیث جیسا کہ پتہ چلا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا اراد اللہ بعبد خیرا, جب اللہ تبارک و تعالی کسی بندے سے بھلائی کا ارادہ کرتا ہے, نیکی کا ارادہ کرتا ہے, استعملہ اللہ تعالیٰ اسے استعمال کرتا ہے. یہ لفظ استعمال صحابی کو سمجھ میں نہیں آتا ہے. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وکیف یستعملہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے استعمال کرتا ہے؟ جواب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیتے ہیں کہ یوفقہ لعمل صالح قبل الموت, مرنے سے پہلے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے نیک عمل کرنے کی توفیق دیتا ہے, اچھا عمل کرنے کی توفیق دیتا ہے. اس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ مرنے سے پہلے پہلے اس بندے کو استعمال کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر عقل مندوں کی صفت اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ایمان والوں سے خطاب کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر انبیاء کرام کا تذکرہ فرمایا ہے کہ انبیاء کرام نے بھی اپنی اولاد کو وصیت کی کہ اچھی موت کی خواہش میں زندگی گزارنا اور حالت اسلام میں موت آئے ایسا کام کرنا. اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ بقرہ آیت نمبر 132 میں فرماتا ہے وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ وَبَنِيهِ وَيَعْقُوبُ, ابراہیم علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹوں کو وصیت فرماتے ہیں یا بنی ان اللہ اصطفى لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون. اے میرے بیٹے, ان اللہ اصطفى لکم الدین, اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین کو تمہارے لیے چن لیا ہے, فلا تموتن الا وانتم مسلمون, تم نہ مرنا مگر مسلمان ہو کر. اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ آل عمران آیت نمبر 102 میں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ, ایمان والو اللہ سے ڈرو جیسا کہ ڈرنے کا حق ہے, ولا تموتن الا وانتم مسلمون, تم نہ مرنا مگر مسلمان ہو کر. اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ آل عمران آیت نمبر 193 میں فرماتا ہے کہ عقل مند کون لوگ ہیں اور عقل مندوں کی دعا کیا ہوتی ہے, ربنا فاغفر لنا ذنوبنا, اے ہمارے رب ہمارے گناہوں کو معاف فرما دینا, وکفر عنا سیئاتنا, اور برائیوں کو تو ہم سے دور فرما دینا, وتوفنا مع الابرار, اور نیک لوگوں کے ساتھ تو ہمیں موت دینا. ان آیات کو سامنے رکھیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں سے کہتا ہے کہ حسن خاتمہ کے لیے عمل کریں, حسن خاتمہ کے لیے دعا کریں.
हुस्ने खात्मा कैसे हो, दुनिया में हम क्या अमल करें, कौन सा काम करें कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हुस्ने खात्मा नसीब फरमाए। जहाँ बहुत सारे असबाब हैं, उनमें से चंद असबाब कि आदमी अपनी ज़िंदगी में जो अमल करे उसमें खुलूस हो और उस अमल का मकसद अल्लाह को राज़ी करना हो कि मैं जो अमल कर रहा हूँ मकसद अल्लाह राज़ी हो जाए, इखलास कूट कूट कर भरा हुआ हो। इसलिए कि अगर आप अमल कर रहे हैं शरीयत के मुताबिक अमल कर रहे हैं, मिसाल के तौर पर नमाज पढ़ रहे हैं, नमाज की पाबंदी कर रहे हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक नमाज पढ़ रहे हैं, लेकिन खुलूस नहीं है, दिखावा है, अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ काबिल कबूल नहीं, तो अमल में खुलूस हो, मकसद रब को राज़ी करना हो। इसकी तायीद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस से होती है। हदीस وعن ابي امامه الباهلي رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ارايت رجلا غزا يلتمس الاجر والذكر مالا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا شيء لا فاعادها ثلاث مرات يقول له رسول الله صلى الله عليه وسلم لا شيء لا ثم قال ان الله لا يقبل من العمل الا ما كان له خالصا وبتغي به وجهه رواه النسائي في كتاب الجهاد। नसाई शरीफ की हदीस है, रावी हदीस जैसा कि पता चला हजरत अबू उमामा अल बाहली रजी अल्लाह तआला अन्हु, वो फरमाते हैं एक सहाबी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अराईता रजुलन गजा यल्तमिसुल अजर व ज़िक्र, एक आदमी जिहाद कर रहा है और मकसद क्या है कि दुनिया में भी हमारी शोहरत हो और अल्लाह तबारक व तआला सवाब भी दे। कहते हैं ला शायला, कुछ भी नहीं मिलेगा। दुनिया में तो नाम कमा सकता है, दुनिया में शोहरत को कमा सकता है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ ज़र्रा बराबर भी नेकी नहीं मिलने वाली, क्योंकि जिहाद का मामला अहम मामला। सवाल बार बार दोहरा रहे हैं, जवाब एक, सवाल बार बार दोहरा रहे हैं, दो मरतबा तीन मरतबा सवाल कर रहे हैं, और तीनों मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लाश आई अला, कुछ भी अजर नहीं मिलेगा। उसके बाद से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत तक आने वाले मुसलमानों के लिए, इंसानों के लिए एक ज़ाबता बतला दिया, एक उसूल बतला दिया कि अगर चाहते हैं कि हमारा अमल कबूल हो, ये उसूल सामने रहे, इन्नल्लाह ला यक़बलु मिनल अमल इल्ला मा काना लहू खालिसा, अल्लाह तबारक व तआला उसी अमल को कबूल फरमाता है जिस अमल के अंदर खुलूस हो, वबतुगिया बिही वजहू, और उस अमल का मकसद अल्लाह ही को राज़ी करना हो, अल्लाह भी को राज़ी करना ना हो, भी नहीं आना चाहिए। हज किए हुए हैं, मकसद के लोग हमें हाजी भी कहें अल्लाह हमें सवाब दे, नहीं, अल्लाह सवाब नहीं देगा। जो भी अमल कर रहे हैं मकसद नेक अमल है, सवाब वाला काम है, मकसद सिर्फ एक होना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला राजी हो जाए। हुस्ने खात्मा के असबाब में से एक अहम सबब कि आदमी जो भी अमल करे इखलास के साथ अमल करे और मकसद अल्लाह को राज़ी करना हो। हुस्ने खात्मा की अलामतों में से एक और अलामत, नमाज बाजमात नमाज की पाबंदी करे, आदमी बाजमात नमाज की पाबंदी करे और नमाज पढ़ते पढ़ते अगर आदमी की मौत हो जाती है तो ये हुस्ने खात्मा के असबाब में से एक अहम सबब है। हदीस वान अबी मूसा अला शरी रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى البردين دخل الجنه رواه البخاري في كتاب مواقيت الصلاه। बुखारी शरीफ की हदीस है, रावी हदीस है, जैसा कि पता चला हजरत अबू मूसा अल अशअरी रजी अल्लाह तआला अन्हु है, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन सल्ल अल बरदैन दखल अल जन्ना, जिसने ठंडे वक्त की दो नमाजों की पाबंदी की वो जन्नत में दाखिल होगा। क्या मतलब, जिसने असर की नमाज बा जमात अदा की वो जन्नत में दाखिल होगा, जिसने फजर की नमाज बा जमात अदा की वो जन्नत में दाखिल होगा, यानी और नमाजों की पाबंदी तो करनी ही है लेकिन और नमाजों में फजर की नमाज पर ख़ास ध्यान होना चाहिए, असर की नमाज पर ख़ास ध्यान होना चाहिए। आज क्या होता है, असर की नमाज मार्केट में कज़ा हो जाती है और फजर की नमाज सोने में कज़ा हो जाती है। एक मुसलमान नमाज पंजगाना का आदि है, नमाजों की पाबंदी कर रहा है, ख़ास करके फजर की नमाज की पाबंदी कर रहा है, असर की नमाज की पाबंदी कर रहा है, और पाबंदी करते करते उसकी वफात हो जाती है, ये अच्छी मौत के असबाब में से एक अहम सबब है। हुस्ने खातिमा के असबाब में से एक और अहम सबब
कि आदमी हमेशा अपने तकवा और अपनी परहेजगारी के मामले में फ़िक्रमंद रहे कि हमारे अंदर तकवा है कि तकवा नहीं है। जन्नत में जाना है, तकवा ही तोशा है। तोशा ये आखिरत क्या है? तकवा है। जन्नत में जाना चाहते हैं, तकवा इख्तियार कीजिए, परहेजगारी इख्तियार कीजिए। अल्लाह तबारक व तआला सूरह क़सस आयत नंबर 83 में फरमाता है, तिलका दारुल आखिरा नजअलुहा लिल्लज़ीना ला युरीदूना उलुवन फिल अर्दि वला फसादा। ये आखिरत का जो बेहतरीन घर हमने ऐसे लोगों के लिए तैयार कर रखा है जो ना ज़मीन में अकड़ करके चलते हैं ना ही फसाद मचाते हैं। वल आक़िबतु लिल्मुत्तक़ीन, और आखिरत में परहेजगारों के लिए बेहतर अंजाम है। अल्लाह तबारक व तआला सूरह ताहा आयत नंबर 132 में फरमाता है, वामुर अहलका बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा, अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दीजिए और खुद भी नमाज पर जमे रहिए। ला नसअलुका रिज़्क़ा नहनु नरज़ुकुक, हम आपसे रोज़ी तलब नहीं करते हैं, हम रज़्ज़ाक हैं। वल आक़िबतु लित्तक़्वा, और बेहतर अंजाम तक़्वा वालों के लिए है। आज क्या होता है, रिस्क के मामले में हम रब को बुला देते हैं। हम ये समझते हैं कि अगर हम कमाएंगे नहीं तो हमारे घर वाले क्या खाएंगे, हमारी फैमिली क्या खाएंगे। नहीं, रज़ाक आप नहीं है, रज़ाक वो है। क्या आपने देखा नहीं, जो आदमी ज़िंदगी भर ये समझता है कि अगर मैं कमाऊंगा नहीं तो घर वाले क्या खाएंगे, उनकी वफ़ात के बाद भी उनके घर वाले खाते हैं। ये इस बात पर दाल है कि इंसान सबब है, इंसान रज़ाक नहीं है। लिहाजा रोज़ी के चक्कर में रज़ाक को कभी भी नहीं भूलना चाहिए, फरामोश नहीं करना चाहिए। हुस्न खात्मा के असबाब में से एक और अहम सबब, आदमी किसी पर जुल्म ना करे, किसी की जान, किसी के माल और किसी की इज्जत के साथ खिलवाड़ ना करे। आदमी खुद मामून रहे और दूसरों को अमन देने वाला हो, एक मुसलमान की पहचान होती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं इस ताल्लुक से, हदीस, وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا الى اليمن فقال اتقي دعوه المظلوم فانها ليس بينها وبين الله حجاب رواه البخاري في كتاب المظالم। बुखारी शरीफ की हदीस है, रावी हदीस जैसा कि पता चला हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा है। वो फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मुआद बिन जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु को यमन की जानिब भेज रहे हैं, जहाँ बहुत सारी बातें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मुआद बिन जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु को फरमा रहे हैं, बहुत सारी नसीहतें फरमा रहे हैं। उनमें से एक नसीहत ये भी कि मुआज इत्तकी दावतल मजलूम, मजलूम की बददुआ से बचना। क्यों? फ़इन्नहा लैसा बैनहा व बैनल्लाहि हिजाब, मज़लूम की बददुआ और रब के दरमियान कोई पर्दा नहीं होता है। आह जाती है फलक पर रहम लाने के लिए, बादलो हट जाओ दे दो राह जाने के लिए। लिहाजा एक मुसलमान की ज़िंदगी ज़ालिमाना ज़िंदगी नहीं होती है, एक मुसलमान मुनसिफ होता है। एक मुसलमान के हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज हो, एक मुसलमान के पाँव से दूसरे मुसलमान महफूज हो। हदीस क्या कहती है, हदीस, وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه رواه البخاري في كتاب الايمان। बुखारी शरीफ की हदीस है, रावी हदीस जैसा कि पता चला हजरत अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हुमा है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने इस हदीस को किताबुल ईमान में लाया। किताबुल ईमान में ला करके इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ये बतलाने जा रहे हैं कि इस हदीस में जो बातें हैं इन बातों का ताल्लुक ईमान से है। ईमान वालों गौर करो कि ये बातें हमारे अंदर है कि नहीं है, या फिर जिन खामियों का इजाला करने के लिए, जिन खामियों को दूर करने के लिए ये हदीस बतला रही है, ये खामियाँ हमसे दूर हैं कि दूर नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे, अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिहि व यदिहि, मुसलमान की बेहतरीन तारीफ ये हदीस कर रही है, मुसलमान वो है जिसकी जबान से दूसरे मुसलमान महफूज हो, जिसके हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज हो। मुसलमान की जबान महफूज होती है, मुसलमान गीबत करने वाला नहीं होता है, चुगली करने वाला नहीं होता है, बोहतान लगाने वाला नहीं होता है, इल्ज़ाम लगाने वाला नहीं होता है, दो दिलों को तोड़ने वाला नहीं होता है, बल्कि एक मुसलमान दो दिलों को जोड़ने वाला होता है।
वल मुहाजिर मन हजरा मा नहल्लाहु अन, मुहाजिर वो है, मुहाजिर वो है अल्लाह तबारक व ताला ने जिन जिन बातों से जिन जिन अमाल से मना किया है उन अमाल को तर्क कर देना, इसे भी मुहाजिर कहा जाता है। तो हुस्ने खात्मा के असबाब में से बहुत ही अहम सबब है, हुस्ने खात्मा के असबाब में से एक और अहम सबब, दुनिया में रहते हुए मौत को कभी ना भूलें। मरना है, दुनिया छोड़ करके जाना है, शहरे खमोशा में रहना है जहाँ पर कोई ना होगा, लोग दफना करके आ जाएंगे। मौत, मौत को याद करते रहना, मौत की याद इंसान को दुनिया से नफरत दिलाती है और आखिरत से मोहब्बत पैदा कर देती है। हदीस وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اكثروا ذكر هذه اللذات يعني الموت رواه الترمذي في ابواب الزهد। ترمذی شریف کی حدیث ہے, راوی حدیث ہے, جیسا کہ پتہ چلا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اكثروا ذكر هذه اللذات یعنی الموت, लज्जतों को ख़त्म कर देने वाली को याद करो, लज्जतों को मिटा देने वाली को याद करो, यानी मौत को कसरत से याद करो। आदमी मौत को याद करेगा, मरना है, दुनिया छोड़ करके जाना है, आदमी दुनिया की रंगीनियों से बचने की कोशिश करेगा। मरना है, लोग हमें दफना करके चले जाएंगे, अंधेरी कोठरी में रहना है, हिसाबो किताब देना है, मुनकर नकीर के सवालों का जवाब देना है। आदमी के जहन में जब मौत सवार रहेगी, मरना है और मौत कभी भी आ सकती है, जब मौत को याद करेगा इंसान हमेशा मौत के बाद की तैयारी के, हमेशा मौत के बाद के मराहिल के तैयारी के लिए सोचता रहेगा, तदब्बुर करता रहेगा, गौर फिक्र करता रहेगा। मौत को कभी नहीं भूलना चाहिए, मौत को आप भूल जाएंगे, मौत आपको नहीं भूलेगी। यह ऐसा कड़वा घोंट है जिसे ना चाहते हुए भी हर किसी को नोश करना पड़ेगा, हर किसी को पीना पड़ेगा। हुस्ने खात्मा के असबाब में से एक और अहम सबब, आदमी अपनी ज़िंदगी में दुआ को लाजिम करे, दुआ करता रहे, अल्लाह तबारक व ताला की उंगलियों के दरमियान आदमी का दिल होता है, दुआ करता रहे कब अल्लाह तबारक व ताला इताअत की जानिब फेर दे, कब अल्लाह तबारक व ताला गुनाहों से नफरत दिला दे, ये अल्लाह ताला के इख्तियार में। लिहाजा अल्लाह तबारक व ताला से आदमी दुआ करता रहे, अपना रिश्ता मजबूत रखे अल्लाह रब्बुल आलमीन से। अल्लाह तबारक व ताला सूरह बकरा आयत नंबर 186 में फरमाता है वइदा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीब, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में सवाल करते हैं, فَإِنِّي قَرِيب آپ کہہ دیجئے کہ میں بالکل قریب ہوں, اجیب دعوت الداعی اذا دعان جب کوئی پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں ان کی پکار کو قبول کرتا ہوں, فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي انہیں چاہیے کہ مجھے پر ایمان لائے, میری باتوں پر یقین کرے, لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ ان کی بھلائی اسی میں رکھی ہوئی ہے। तो दुआ करता रहे, रब से अपना रिश्ता मजबूत रखे दुआ के जरिए से। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मौके पर फरमाते हैं कि और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ भी फरमाते, वो दुआ क्या होती है, बड़ी जामे दुआ है। हदीस वान अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न अलआस अन्नहु समिया रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल इन कुलूब बनी आदम कुल्लहा بين اصبعين من اصابع الرحمن كقلب واحد يصرفه حيث يشاء, ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك, رواه مسلم في كتاب القدر। مسلم شریف کی حدیث ہے, راوی حدیث جیسا کہ پتہ چلا حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہما ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا इन कुलूब बनी आदम कुल्लहा बैन इसबाइन मिन असाबिर रहमान का कल्बिन वाहिद, बंदों के दिल रहमान की उंगलियों में से दो उंगलियों के दरमियान है, एक दिल की तरह। युसर्रिफुहु हैसु यशा, अल्लाह तबारक व ताला जैसे चाहता है बंदों के दिलों को फेरते रहता है। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ कर रहे हैं, और ये ऐसी दुआ है जो हम में से हर शख्स को याद करनी चाहिए, अपनी ज़िंदगी में इन दुआओं को शामिल करें। ये दुआएं
زندگیاں بدل دیتی ہیں, آخرت کو سوار دیتی ہیں. کیا فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہم مصرف القلوب, اے دلوں کو پھیرنے والے, صرف قلوبنا علی طاعتک, ہمارے دلوں کو اپنی اطاعت کی جانب پھیر دے, اپنی بندگی کی جانب پھیر دے. کتنی بہترین دعا ہے, کتنی جامع دعا ہے. آدمی کا حسن خاتمہ کیسے ہو, آدمی کی موت اچھی کیسے ہو, یہ وہ اسباب ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے کہ آدمی اپنی زندگی میں ان اسباب کو اپنائے, نیکیوں سے قریب رہے اور گناہوں سے نفرت پیدا کرے, گناہوں سے دور رہنے کی کوشش کرے. آدمی مر جاتا ہے. بعض علامتیں ہیں, شریعت نے واضح کیا ہے کہ ان علامتوں کو لے کر کے مرنے والا اگر مرتا ہے تو اچھی موت کی علامت ہوتی ہے. شریعت نے چند علامات کو اجاگر کیا ہے, واضح کیا ہے. ان میں سے حسن خاتمہ کی, اچھی موت کی ایک علامت اور اہم علامت, کہ مرنے والا اس دنیا کو چھوڑ رہا ہو اور زبان پر لا الہ الا اللہ جاری ہو. اور جس کی موت لا الہ الا اللہ پر ہو جائے, اچھی موت کی علامت ہے, اچھی موت کی نشانی ہے. حدیث, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقنوا موتاکم لا الہ الا اللہ. رواہ مسلم فی کتاب الجنائز, مسلم شریف کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لقنوا موتاکم لا الہ الا اللہ, قریب المرگ شخص کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو. جہاں پر آدمی اس کی تندرستی کے لیے کیا کیا جتن نہیں کرتا ہے, کوئی ہاسپٹل کو لے کر کے دوڑ رہا ہے, کوئی دوائیاں لانے کے لیے جا رہا ہے, کوئی اور سارے بہت سارے جتن کرتا ہے کہ آدمی بچ جائے, ایسے موقع پر اس دینی فریضہ اور یہ دینی جو بات ہے, جو اہم معاملہ جس کا تعلق مرنے والے کی موت سے ہے, کہ وہاں پر ایسا شخص بھی موجود ہو جو لا الہ الا اللہ کا ورد کرتا رہے, جو لا الہ الا اللہ کو پڑھتا رہے تاکہ مرنے والا سنے اور کم سے کم لا الہ الا اللہ کہتا رہے. کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہو تو یہ اچھی موت کی علامت ہے. حدیث, وعن معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. رواہ ابو داود فی کتاب الجنائز, ابو داود کی حدیث ہے, راوی حدیث جیسا کہ پتہ چلا حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ, جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں, دخل الجنہ, وہ شخص جنت میں داخل ہوگا. کہنے میں تو بہت آسان ہے, ایسا لگتا ہے کہ ہر کوئی کہہ لے گا, لیکن نہیں, موت کے وقت, موت کے وقت اللہ تبارک و تعالی یہ کلمہ کہنے کے لیے, کلمہ کہنے کے لیے انہی کو توفیق دے گا, اس کی زندگی اس کلمے کے دائرے میں رہ کر کے گزری ہوئی ہوگی. اللہ تبارک و تعالی اسی کے لیے موت کے وقت آسانیاں پیدا فرما دے گا. ورنہ ہم نہیں دیکھتے ہیں کتنے ایسے مرنے والے ہوتے ہیں جن کے سامنے لا الہ الا اللہ پڑھا جاتا ہے, لیکن نہیں, وہ کچھ اور پڑھتا ہے اور کچھ اور پڑھتے پڑھتے اس کی وفات ہو جاتی ہے. تو کلمے کے دائرے میں رہ کر کے زندگی گزرنی چاہیے. حسن خاتمہ کی علامتوں میں سے ایک اور علامت مدینے میں موت ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اگر کسی کی موت مدینے میں ہو تو میں قیامت کے دن اس کے لیے سفارش کروں گا. حدیث, وعن ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من استطاع منکم ان یموت بالمدینہ فلیموت بها فانی اشفع لمن یموت بها. رواہ الترمذی فی ابواب الفضائل, ترمذی شریف کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من استطاع منکم ان یموت بالمدینہ فلیموت بها, جو مدینہ میں مرنے کی طاقت رکھتا ہے وہ مدینہ ہی میں مرنے کو اختیار کرے. کیوں؟ فَإِنِّي أَشْفَعُ لِمَنْ يَمُوتُ بِهَا, مدینہ میں مرنے والوں کے لیے میں کیا کروں گا, سفارش کروں گا کل قیامت کے روز. اس کا مطلب یہ ہے کہ آدمی کے پاس اگر سہولت ہے, اختیار ہے, مدینہ میں رہ سکتا ہے تو وہاں رہنا وہ پسند کرے, وہاں پر مرنا فرض نہیں ہے. لیکن ہاں, مدینہ میں مرنے والا بھی شرک سے دور ہو, نفاق اعتقادی کا شکار نہ ہو,
वरना मदीने में मरने वाले रईसुल मुनाफिकीन मुनाफिकों के सरदार की मौत मदीने में हुई है। ईमान हालत ईमान में मौत हुई हो इसलिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत का हकदार बनना है तो ज़रूरी है कि आदमी शिर्क से दूर हो तौहीद से करीब हो वरना नहीं। इसकी तायीद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से होती है। हदीस वान अबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل نبي دعوة مستجابة فتعجل كل نبي دعوته وإني اختبأت دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة فهي نائلة إن شاء الله من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا رواه مسلم في كتاب الإيمان। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, रावी हदीस हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु है। वो फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लिकुल नबीयिन दावतुन मुस्तजाबा। दुनिया में जितने भी अंबियाए किराम आए अल्लाह तबारक व ताला ने एक दुआ दी थी और अल्लाह तबारक व ताला ने यह फरमाया था कि इस दुआ के जरिए से जो भी मांगेंगे मैं कबूल करूँगा। फतअज्जला कुल्लु नबीयिन दावतहु, हर नबी ने उस दुआ का इस्तेमाल दुनिया ही के अंदर कर लिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं लेकिन वइन्नी इख्तबअतु दावती शफाअतन लिउम्मती यौमल क़ियामा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुआ का इस्तेमाल दुनिया में नहीं किया। दूसरी बात, क़ियामत के दिन इस दुआ का इस्तेमाल करेंगे लेकिन अपने लिए नहीं, अपने उम्मती के लिए। अपने उम्मती के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुआ का इस्तेमाल करेंगे। इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रहमतुल आलमीन का खिताब अल्लाह तबारक व तआला देता है। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतुल आलमीन, के रहमतुल आलमीन का खिताब अल्लाह तबारक व तआला दे रहा है और रहमत क्या प्याला कल क़यामत के रोज़ भी छलकेगा उम्मत के हक़ में। वइन्नी इख्तबअतु दावती शफाअतन लिउम्मती यौमल क़ियामा, क़ियामत के दिन मैं इस दुआ को इस्तेमाल करूँगा, अपने लिए इस्तेमाल नहीं करूँगा, उम्मती के लिए इस्तेमाल करूँगा। फ़हिया नाइलतुन इंशाअल्लाह मम्माता मिन उम्मती ला युशरिकु बिल्लाहि शैया, और मेरी इस दुआ का हकदार मेरी उम्मत का हर हर वो शख्स होगा जिसकी मौत इस हाल में हुई होगी कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराता होगा। तो दुआए नबवी का हकदार होने के लिए मौहिद का होना ज़रूरी है। शफात नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हकदार होने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक अमल करने के साथ साथ तौहीद की रोशनी दिल के अंदर, तौहीद की रोशनी का होना ज़रूरी है, शिर्क से नफरत का होना ज़रूरी है। अच्छी मौत की निशानियों में से, अच्छी मौत की अलामतों में से एक और अलामत, मौत के वक्त फरिश्ते मरने वालों के पास आकर के खुशखबरी देते हैं, बशारत देते हैं, अल्लाह ताला तुमसे राज़ी है, अल्लाह तबारक व ताला तुम्हारा मेज़बान है, तुम रब के मेहमान बनने वाले हो। मौत के वक्त फरिश्ते बशारत देते हैं, अल्लाह ताला हम सब को ऐसी मौत नसीब फरमाए। कुरान क्या कहता है, सूरह हामिम सजदा आयत नंबर 30, 31 और 32 में अल्लाह ताला फरमाता है इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह, जिसने कहा कि बेशक हमारा रब अल्लाह है, सुम्म इस्तक़ामू, फिर डटे रहे, ईमान लाने के बाद ईमान पर डटे रहे, समाज का मुकाबला किया, मुआशरे का मुकाबला किया, कुफ्र का मुकाबला किया, तारीखियों का मुकाबला किया, ईमान को छोड़ा नहीं। ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका अल्ला तखाफू वला तहज़नू, ऐसे लोगों पर फरिश्ते आते हैं और फरिश्ते कहते हैं अल्ला तखाफू वला तहज़नू, देखो खौफ मत खाना, गमगीन मत होना। वह अब शुरू बिल जन्नतिल लती कुंतुम तुआदून, तुम्हें मुबारक हो, तुम्हें ऐसी जन्नत की बशारत हो जिस जन्नत के बारे में तुम वादा किए जाते थे। नहनु औलियाउकुम फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरा, फरिश्ते आकर के बशारत देते हैं दुनिया में भी हम तुम्हारे साथ थे और आखिरत में भी हम तुम्हारे साथ होंगे। वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फीहा मा तदौन, जन्नत में तुम्हारा जो जी चाहे खाओ, जन्नत में तुम जो मांगना चाहो मांगो, सारी चीज़ें तुम्हारे लिए जन्नत में तैयार हैं। नुज़ुलम मिन गफूरिर रहीम, रहम करने वाले और बख्शने वाले रब की जानिब से मेहमान नवाजी है। तफसीर असादी के अंदर कि ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, इसकी तफसीर में लिखते हैं कि मुबश्शिरीन लहुम इंदल इहतिज़ार, मौत के वक्त फरिश्ते आते हैं और मरने वाले को ये खुशखबरी देते हैं अगर मोमिन हो तो।
और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस से इस बात की मज़ीद तायद हो जाती है। हदीस वान उबादत इब्न सामित रजी अल्लाह तआला अनु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال من احب لقاء الله احب لقاءه ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه فقال عائشه او بعض ازواجي انا لنكره الموت قال ليس ذاك ولكن المؤمن اذا حضره الموت بشر برضوان الله وكرامته فليس شيء احب اليه مما امامه فاحب لقاء الله واحب الله لقاءه وان الكافر اذا حضر بشر بعذاب الله وعقوبته فليس شيء اكره اليه مما امامه كره لقاء الله وكره الله لقاءه رواه البخاري في كتاب الرقاق। बुखारी शरीफ की हदीस है, रावी हदीस जैसा कि पता चला हजरत उबादा बिन सामित रजी अल्लाह ताला अन्हु। बड़ी प्यारी हदीस है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो अल्लाह से मिलना पसंद करता है अल्लाह उससे मिलना पसंद करता है, जो अल्लाह से मिलना ना पसंद करता है अल्लाह उससे मिलना ना पसंद करता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बीवी हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हो को ये जुमला समझ में नहीं आता है। पूछते हैं, हमें भी दीन के मसले में जब कोई बात समझ में ना आए तो पूछना चाहिए। ना पूछने की वजह से बिदात व खुराफात हमारे माशरे और समाज के अंदर रोनमा हुए हैं। कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्ना लनकरहुल मौत, मौत को तो हम भी ना पसंद करते हैं, मरना तो हम भी ना पसंद करते हैं। कहते आयशा लैसा ज़ाकी, यहाँ पर मुलाकात से मुराद यहाँ पर मौत नहीं है, मुलाकात से मुराद यहाँ पर मौत नहीं है। क्या मामला है? ولكن المؤمن اذا حضره الموت, مؤمن کے پاس جب موت کا فرشتہ آتا ہے بشرا برضوان اللہ وکرامتہ, موت کا فرشتہ آ کر کے کہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ تجھ سے راضی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیری عزت کرنے کے لیے, تیری عزت فرمانے کے لیے بہت ساری نعمتوں کو تیار کر رکھا ہے۔ اب معاملہ کیا ہوتا ہے؟ مرنے والا جب یہ خوشخبری سنتا ہے فلیس شیء احب الیہ مما امامہ, तो मरने वाले के सामने सिर्फ एक ही चीज़ होती है कि रब से मुलाकात कब करूँ, रब से मुलाकात कब करूँ। दुनिया वालों की कोई फिक्र नहीं होती है, आलो औलाद की कोई फिक्र नहीं होती है, ये खुशखबरी सुन लेने के बाद रब से मुलाकात कब करूँ, रब से मुलाकात कब करूँ। अल्लाह ताला हम तमाम को ऐसी मौत नसीब फरमाए, हम तमाम को अपनी ज़िंदगी में ऐसे अमाल करने की तौफीक अता फरमाए कि हमारी भी जब मौत का वक्त आए तो फरिश्ता कहे कि रब तुझसे राज़ी है, रब की नेमतें तेरा इंतज़ार कर रही हैं, रब की बरकतें तेरा इंतज़ार कर रही हैं। उसके नज़दीक रब से मुलाकात कब करूं, रब भी उससे मुलाकात करना चाहता है, पसंद करता है। वइन्नल काफिरा इज़ा हुज़िरा, काफिर के पास जब मौत का फरिश्ता आता है बुशरा बिअज़ाबिल्लाहि वउक़ूबतिही, मौत का फरिश्ता कहता है अब अल्लाह ताला का अजाब तुझ पर आने वाला है, अल्लाह तबारक व ताला तुझ पर सज़ा को मुकर्रर करने वाला है। सुन लेने के बाद फलैसा शैउन अकरहा इलैहि मिम्मा अमामहु, सबसे ज़्यादा जिस चीज़ को नापसंद करता है वो रब से मिलने को नापसंद करता है। यही मतलब है कि जो अल्लाह से मिलना नापसंद करे अल्लाह ताला भी उससे मिलना नापसंद करता है, वो अल्लाह ताला की रहमतों से दूर हो जाता है। कितनी अजीम और कितनी वाज़ह हदीस है उन लोगों के लिए जो कुरान और हदीस के मुताबिक अमल कर रहे हैं, और किस कदर ये हदीस मुतनब्बे कर रही है ऐसे लोगों को जो दुनिया के अंदर कुरान और हदीस के खिलाफ ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि मौत के बाद मामला बड़ा कड़ा होने वाला है, बड़ा मुश्किल होने वाला है। अच्छी मौत की अलामतों में से एक और अलामत कि मौत के वक्त या फिर मोमिन अपनी पेशानी के पसीने से मरता है, यानी मोमिन की जब मौत होती है तो पेशानी पर पसीना आ जाता है, वो क्यों आता है? हदीस क्या कहती है? हदीस वान अब्दुल्लाह इब्ने बुरैदा अन नबी अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال المؤمن يموت بعرق الجبين رواه الترمذي في ابواب الجنائز, तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है, रावी हदीस हजरत बुरैदा रजी अल्लाह तआला अन्हु। वो फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल मुमिनु यमूतु बिअरक़िल जबीन, मोमिन जब मरता है तो पेशानी पर पसीना आ जाता है। शारीन हदीस लिखते हैं कि पसीना क्यों आता है, उसकी एक शरह कि मोमिन की पेशानी पर पसीना आ जाता है।
शिद्दत तकलीफ की वजह से जब रूह निकाली जाती है तो मरने वाला बड़ी तकलीफ में होता है, इतनी तकलीफ में होता है कि ऐसी तकलीफ से उन्हें कभी भी मुलाकात नहीं हुई होती। दूसरी वजह, मोमिन जब मरता है, जब इस दुनिया को छोड़ करके जाने लगता है, सोचता है रब से मिलने जा रहा हूँ, गुनाह को याद करता है, खताओं को याद करता है, शर्मिंदगी होती है और शर्मिंदगी की वजह से पेशानी के ऊपर पसीना आ जाता है कि गुनाह लेकर के जा रहा हूँ, उम्मीद भी है और खौफ भी है कि गुनाह भी किया हूँ, परवरदिगार के रबुल आलमीन के सामने मैं कैसे जाऊँगा, क्या मेरा मामला होगा, सोच करके एहसास से शर्मिंदगी पसीना लाने पर मजबूर कर देता है। और ये अच्छी मौत की अलामत है, मोमिन की मौत हो, उम्मीद भी हो और खौफ भी हो। एक सहाबी, जवान सहाबी की वफात का वक्त होता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाते हैं, क्या फरमाते हैं हदीस में, वअन अनस इब्न मालिक अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दखल अला शाबिन व हुवा फिल मौत फकाल कैफ तजिदु फकाल वल्लाहि या रसूल अल्लाह इन्नी अर्जुल्लाह व अखाफु ज़ुनूबी फकाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला यजतमियान फी क़ल्बि अब्दिन फी मिथ्ल हादल मौतिन इल्ला आताहुल्लाहु मा यर्जु व आमनहु मिम्मा यखाफ रवाहु तिर्मिज़ी फी अबवाबिल जनाइस। तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है, रावी हदीस हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जवान सहाबी के पास जाते हैं, मौत का वक्त होता है, कहते मेरे सहाबी कैफ तजिदुक, अपने आप को कैसे महसूस कर रहे हो, दुनिया छोड़ करके जा रहे हो, किस तरह, क्या एहसास लेकर के जा रहे हो, कहते वल्लाह या रसूल अल्लाह इन्नी अर्जुल्लाह व अखाफु ज़ुनूबी, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की कसम मुझे रब से उम्मीद भी है और गुनाहों का डर भी है। आज हमारा मामला क्या होता है, वो सहाबा किराम थे, हर हर कदम और हर हर मामला कुरान और हदीस के मुताबिक गुजरता था, उसके बावजूद मौत का वक्त है, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब से उम्मीद भी है और जहन्नम का खौफ भी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनने के बाद फरमाते हैं ला यजतमियान फी क़ल्बि अब्दिन फी मिथ्ल हादल मौतिन, मौत के वक्त जिस बंदे के दिल में, जिस बंदे के अंदर ये बात आ जाए कि अल्लाह तबारक व ताला हमें जन्नत में दाखिल करेगा या फिर जहन्नम का भी खौफ है कि पता नहीं अल्लाह तबारक व ताला क्या करेगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इल्ला आताहुल्लाहु मा यर्जु व आमनहु मिम्मा यखाफ, मरते मरते जो उम्मीद लेकर के मरता है अल्लाह तबारक व ताला उसके मुताबिक उसका हश्र फरमाता है, और जिस चीज़ से डरता है अल्लाह तबारक व ताला उससे बचा लेता है। ये हुस्न खात्मा की अलामतों में से एक अलामत है। हुस्न खात्मा की अलामतों में से एक और अलामत के आदमी की मौत जुमा के दिन हो या जुमा की रात हो, हदीस क्या कहती है, हदीस وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله فتنة القبر رواه الترمذي في أبواب الجنائز। तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है, रावी हदीस हज़रत अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा मिन मुस्लिमिन यमूतु यौमल जुमाते औ लैलतल जुमा, जिस मुसलमान की मौत जुमा की रात हो या फिर जुमा के दिन हो तो अल्लाह तबारक व ताला कब्र की आजमाइश और कब्र के फितने से उसे महफूज रखता है। शेख अल्बानी रहमहुल्लाह फरमाते हैं के तमाम तुरुक के साथ ये हदीस हसन या सेहत के दर्जे तक पहुंचती है। क्या मतलब है, शारहीन हदीस लिखते हैं कि कब्र में कई आजमाइशों, कब्र में जब आदमी को दफना दिया जाता है तो उसे कई आजमाइशों का सामना करना पड़ता है, मिसाल के तौर पर कब्र का दबोचना, सवालों का जवाब और अजाब। बाज़ लोग कहते हैं कि अजाब नहीं होगा, कब्र का दबोचना होगा, सवालों जवाब होगा। बास कहते हैं कि तीनों में से कुछ भी नहीं होगा, अल्लाह तबारक व ताला तीनों से बचा लेगा। बास कहते हैं कि सिर्फ जुमा के दिन, जिस दिन मरा है सिर्फ जुमा को अजाब नहीं होगा, दिन को अजाब नहीं होगा, अगर रात में वफात हुई है तो रात को अजाब नहीं होगा। बास कहते हैं
कि अगर ऐसा है, इस हदीस का अगर ये मफहूम लिया जाए कि जो जुमा की रात मरे या फिर जुमा के दिन जो मरे, जिनकी वफात जुमा के दिन या जुमा की रात हो, और उससे मुराद ये है कि हमेशा उसे अजाब नहीं होगा, तो इस हदीस का मफहूम ये है कि ऐसा शख्स जो कुरान और हदीस के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने वाला होता है, अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने वाला होता है, उसके बाद उसकी वफात जुमा की रात या फिर जुमा के दिन होती है और कुछ खताएं होती हैं, कुछ गुनाह होते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला का ख़ास करम यह होता है कि अल्लाह तबारक व तआला उन्हें अजाब कब्र से महफूज कर देता है हमेशा के लिए। शर्त यह है कि मरने वाला ज़िंदगी भर कुरान और हदीस के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने वाला हो। जी, अच्छी मौत की अलामतों में से एक और अलामत ताऊन एक बीमारी है। ताऊन की बीमारी से मरने वाला, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी मौत को शहादत की मौत कहा है। हदीस वान अनस इब्ने मालिक अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अत्ताउन शहादतुन लिकुल मुस्लिम रवाहुल बुखारी फी किताबिल जिहाद, बुखारी शरीफ की हदीस है, रवी हदीस हज़रत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु है। वो फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अत्ताउन शहादतुन लिकुल मुस्लिम, ताऊन की मौत से मरने वाला हर मुसलमान शहीद का दर्जा रखता है। ये अच्छी मौत की अलामत है। ताऊन क्या है? आदमी शदीद बुखार का शिकार हो जाता है और बगल और गर्दन में गिल्टी गिल्टी नज़र आने लगती है, गिल्टी हो जाती है, फोड़े होने लगते हैं और आदमी उसकी वजह से मर जाता है, उसकी वफात हो जाती है। पाँच किस्म की मौतों को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर शहादत की मौत से ताबीर किया है कि पांच तरह की मौतों में से कोई शख्स इन मौतों में से किसी भी किस्म की मौत का शिकार हो तो वो मरने वाला क्या है? शहीद है। हदीस वान अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल अश्शुहदाउ खमसतुन अलमतऊन वलमबतून والغرق وصاحب الهدم والشهيد في سبيل الله رواه البخاري في كتاب الجهاد, बुखारी शरीफ की हदीस है, रावी हदीस हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु है। वो फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अश्शुहदाउ खमसा, शहीदों की पांच किस्में हैं, अलमतऊन ताऊन की बीमारी से मरने वाला शहीद है, वलमबतून पेट की बीमारी से मरने वाला शहीद है, वलगरिक डूब करके मरने वाला शहीद है, व साहिबुल हदम गिर करके दब करके मरने वाला शहीद है, व शहीद फी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में लड़ते हुए मरने वाला शहीद है, और अबू दाऊद के हवाले से व साहिबु जातिल जंब शहीद जातुल जंब की बीमारी में मुबतला हो करके मरने वाला शहीद है। ये जातुल जंब क्या है कि पसली के अंदर फोड़ा हो जाता है और वो फोड़ा मौत का सबब बन जाता है। मजीद अबू दाऊद शरीफ के हवाले से वसाहिबुल हरीके शहीदुन जल करके मरने वाला शहीद है, वल मरअतु तमूतु बिजुमुइन शहीदुन, हामिला औरत हालत हमर में मरने वाली औरत या तो हालत हमल की वजह से मर जाए या तो बच्चा जनते जनते मर जाए, ऐसी औरत शहीद है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ये अच्छी मौत की अलामतें हैं, ये अच्छी मौत की निशानियां हैं। एक और मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छी मौत की चंद और निशानियां बतलाते हैं, चंद और अलामतें बतलाते हैं। हदीस वान सईद इब्ने ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ाल समेत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल मन क़ुतिला दूना मालिही फ़हुवा शहीद ومن قتل دون دمه فهو شهيد ومن قتل دون دينه فهو شهيد ومن قتل دون اهله فهو شهيد رواه الترمذي في ابواب الديار। तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है, रावी हदीस जैसा कि पता चला हजरत सईद बिन ज़ैद रजी अल्लाह तआला अन्हु है। वो फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने फरमाते हुए सुना मन कुतिला दूना मालिही फहुवा शहीद, जो अपने माल की हिफाजत करते करते मार दिया गया वो शहीद है। डाकू लूट रहा है माल को, चोर चोरी कर रहा है माल को, आदमी अपना माल अपने माल की हिफाजत कर रहा है और खुद के माल की हिफाजत में
मारा जाने वाला शहीद है। वमन कुतिला दूना दम ही फहुवा शहीद, अपनी जान की हिफाजत में मारा जाने वाला शहीद है। वमन कुतिला दूना दीन ही फहुवा शहीद, अपने दीन की हिफाजत करने वाला, अपने शरीयत की हिफाजत करते करते मारा जाने वाला वो शहीद है, वो शहादत का दर्जा पाने वाला है। वमन कुतिला दूना अहलिही फहुवा शहीद, अपने घर वालों की हिफाजत में मारा जाने वाला शहीद है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चंद अलामतें बतलाते हैं, ये चंद निशानियां बतलाते हैं कि आदमी की मौत के वक्त अगर इन निशानियों में से कोई भी निशानी जाहिर हो तो शरीयत की रोशनी में ये कहा जाएगा कि मरने वाला अच्छी मौत लेकर के मरा है, मरने वाले का जो खात्मा हुआ है खात्मा बिलखैर हुआ है। अब हमें क्या करना चाहिए कि हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि अब जो ज़िंदगी गुजर गई सो गुजर गई, अब से इंशाअल्लाह इस आरजी ज़िंदगी में जब तक हम अमल करेंगे अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक अमल करेंगे। दूसरी बात, ख़ुद भी कुरान और हदीस के मुताबिक अमल करेंगे और हमारे जो घर वाले हैं जो कुरान और हदीस से दूर हैं उन्हें कुरान और हदीस से करीब करने की कोशिश करेंगे, अपने पड़ोसियों को कुरान क्या है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन क्या हैं बताएंगे, दाई बनेंगे, खुद भी अमल करेंगे और दूसरों को बतलाएंगे। और ये एक मुसलमान की पहचान होनी चाहिए कि कोई शख्स हमारी वजह से अल्लाह तबारक व ताला किसी को अगर हमें सबब बना ले किसी की हिदायत का तो हमें अल्लाह तबारक व ताला का शुक्र बजा लाना चाहिए और ये बहुत ही बड़ा हमारे लिए अज्र वाला काम होगा। कल क़यामत के रोज़ इंशाअल्लाह हमारा मामला बेहतर होगा और अल्लाह तबारक व ताला हमें अजर अजीम से नवाजेगा। खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को दावत देते थे और वो इस्लाम कबूल कर लेता था और हालत इस्लाम में उनकी मौत होती थी, अच्छी मौत होती थी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र बजा लाते थे। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा रहा है। एक हदीस से इसकी हम वजाहत करेंगे, उसके बाद से हम अपना मौजू ख़त्म करेंगे इंशाअल्लाह। हदीस वान अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ाल كان غلام يهودي يخدم النبي صلى الله عليه وسلم فمرض فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعود فقعد عند رأسه فقال له أسلم فنظر إلى أبيه فقال له أتي أبا القاسم فأسلم فخرج النبي صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي أنقذه من النار رواه البخاري في كتاب الجنائز। बुखारी शरीफ की हदीस है, रावी हदीस जैसा कि पता चला हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो फरमाते हैं कि एक यहूदी लड़का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करता था, बीमार हो गया, जाते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इयादत करने के लिए, क्या हालचाल है, देखते हैं मामला गंभीर है, कहते बच्चे असलिम, इस्लाम कबूल कर ले, इस्लाम कबूल कर ले, इस्लाम को मान ले। वो बच्चा अपने बाप की जानिब देखता है कि बाप क्या कह रहे हैं। यहूदी बाप कहता है कि बेटे अति अबुल कासिम, अबुल कासिम की इताअत कर, अबुल कासिम की बात मान ले। मरने से पहले पहले इस्लाम कबूल कर लेता है, उसकी वफात हो जाती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से ये कहते हुए निकलते हैं अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अनक़ज़हू मिनन नार, तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए है इसने इस बच्चे को आग से बचा लिया। आग से बचाने की फ़िक्र होनी चाहिए और आग से बचने का, जहन्नम के अज़ाब से बचने का एक ही तरीका है कि आदमी अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारे। दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें अपनी ज़िंदगी में, बकिया ज़िंदगी में ऐसे असबाब को अपनाने की तौफीक अता फरमा जिन असबाब को अपनाने के बाद मौत हो तो अच्छी मौत हो, खात्मा बिलखैर हो। परवरदिगारा तो हमें जब तक इस दुनिया के अंदर ज़िंदा रख, इस्लाम और ईमान की हालत में ज़िंदा रख, और जब हमारा खात्मा हो तो हमारी ज़बान से ला इलाहा इल्लल्लाह जारी हो। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दीन की बात आम करने में iPlus TV की मदद करें। पेटीएम या गूगल पे के लिए हमारे नंबर्स पर ट्रांसफ़र करें।